अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। आज हम आपको दिखा रहे हैं लाहौर की गलियों में जो बारिश के बाद का मंज़र है। आप देख रहे हैं कि लाहौर में तकरीबन आज काफ़ी देर तक रात से बारिश शुरू हुई है और सुबह तक जो है वो बारिश होती रही है, जिसकी वजह से लाहौर की गलियों में पानी आ चुका है और सड़कों पे भी पानी आ चुका है। लोगों को अपनी रोज़मर्रा के मामलात में नाश्ता लेने के लिए थोड़ी सी मुश्किलात का सामना है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि लाहौर में लोग सुबह का जो नाश्ता है वो सेरी पाए और हलवा पूरी और नान चने में ये खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन है लाहौरिये जो होते हैं। उनका सुबह का नाश्ता भी यही होता है। तो ये आप देख रहे हैं कि किस यहाँ पे तरीके रोकना से बस और ऐसे सीधा रख बारिश ना पड़ी ऐसे ऊपर आ गया बारिश हो रही है, ताकि कैमरे को भी पानी गलियों में पानी है। और आप देख रहे हैं कि इस वक्त लाहौर में सुबह का तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे का टाइम है और आहिस्ता आहिस्ता वो की बाज़ार लगना शुरू हो गई है। शालीमार बाग चौक का एक मंज़र आपके सामने पेश है। यहाँ पर आम रूटीन में बहुत ज़्यादा रश होता है इस वक्त, क्योंकि लोग स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और अपने अपने रोज़मर्रा के मामलात में निकले होते हैं और सड़क पे बहुत ज़्यादा रश होता है। गाड़ी चलाना, बाइक चलाना बहुत मुश्किल होता है। शालीमार बाग का आपको ये गुंबद नज़र आ रहा है, ये शालीमार बाग की दीवार है और इसके बिल्कुल अपोजिट जो है वो आप देख रहे हैं कि ऑरेंज लाइन स्टेशन मोड़ का जो है वो शालीमार बाग के बिल्कुल आगे से इसका ट्रैक जा रहा है। बारिश की वजह से जो चीज़ें मैं खूबसूरत सा मंजर आप देख रहे हैं और ये जो ट्रक आपको सेट नज़र कर आ दे रही है मैंने शालीमार बाग का मेन हले निकले ही नहीं दरवाज़ा लगा लो है। और ये आपको एक और शालीमार बाग का वो गुंबद नज़र आ रहा है, ये उसकी दीवार है। साथ साथ में जो ऑरेंज लाइन में ये पूरा ट्रैक शुरू हो रहा है। आप लोग देख रहे हैं जिस वक्त बारिश अभी बंद नहीं हुई, रुकी नहीं है बारिश। कहीं पर बहुत तेज़ बारिश है तो कहीं पर हल्की बारिश है। ऐसा तो बोली ये जाएगी मंज़र आप देख रहे हैं किस तरीके से लोग अपने अपने मामलात में व्यस्त अपने हैं। रेट से क्या होना इसी तरह अब आप देखेंगे कि ये जो बारिश है इसमें जो लोग निकल रहे हैं वो कुछ लोग नाश्ता लेने जा रहे हैं, कुछ लोग अपने रोज़मर्रा मामलात में जा रहे हैं। ये अभी आप जो आगे देख रहे हैं आपको ऑरेंज लाइन स्टेशन का जो ये स्टॉप नज़र आ रहा है। ये स्टेशन है पाकिस्तान पुलिस प्लाजा। साथ ही आपको बाज़ार नज़र आ रहा है, लोग अपने अपने कारोबार शुरू कर रहे हैं यहाँ पे। और जबकि अभी अगर आसमान पर देखा जाए तो बादल जो हैं वो इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं और ऐसा लग रहा है कि कुछ ही घंटों के बाद जो है वो बहुत गहरे बादल आने वाले हैं। और क्योंकि हवा की जो नमी है, हवा की जो ठंडक है और इसकी हवा की जो तेज़ी है वो ये बता रही है कि कोई बहुत ज़्यादा गहरा तूफ़ान बारिश वाला आने वाला है। ये पाकिस्तान पुलिस स्टेशन के नीचे से मंजर है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लोग जा रहे हैं, सुबह का वक्त है और ट्रैफिक ना होने के कारण लोग घरों में बैठे हैं, अभी बारिश के रुकने का इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत से काम वाले बाहर निकले हुए हैं अपने मामलात के लिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आबादी लाहौर की जो है वो घरों में बैठी है। इसके साथ साथ हम आपको ये बताते जा रहे हैं, आप देखेंगे कि लाहौर में दूसरे शहरों से आने वाले लोग जो लाहौर में इंजॉय करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, आप आइंदा आने वाली वीडियोज़ में उनके लिए लाहौर के मुख्तलिफ बागात, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, शॉपिंग मॉल्स जो वीडियोज़ है उनका जो रोड मैप है वो आपको बाकायदा शेड्यूल में अब तक पहुँचाएँगे, ताकि आप जब भी लाहौर में आएँ तो आपको किसी भी जगह जाने के लिए कोई परेशानी ना हो, आप आसानी से वहाँ पहुँच सकें। और इसी तरह बहुत सारी मालूमात की वीडियोज़ हम आप लोगों को ये देखिए यहाँ पर एक तेज़ धुंधली जो बारिश की अभी आपको नज़र आई, बिल्कुल के साथ यहाँ पर बारिश बहुत तेज़ जो नज़र आ रही है कैमरे के अंदर। ये देखिए
ये सारा मंजर आप देखते हैं। मुख्तलिफ गलियों में से जब हम निकलते हैं तो कुछ जगहों पर जो है वो सड़क साफ़ होती है, कुछ जगहों पे पानी खड़ा होता है। तो ये सारे मनाज़र जो हैं ये आपके सामने हैं, देखें आप लोग जितना भी आज रात में है कि ट्रैफिक बढ़ना शुरू हो जाएगी, लेकिन बारिश अभी कल तक होती है, लेकिन इतनी बारिश नहीं होगी। ये सारा मंजर है आपके सामने, आप देखते हैं किस तरह से दरख्त कोई सूखे हुए हैं। बड़ा खूबसूरत सा रोड बन चुका हुआ है और यहाँ पर ट्रैफिक होती है। ये देखें मैंने आपको बोला था कि काले बादल जो हैं आना शुरू हो गए हैं। हवा की नमी बता रही थी कि बहुत गहरे बादल हैं ऊपर। ये आपके सामने किस कदर तेज़ बिजली आसमान पर चमक रही है। इतनी गरज के साथ इतना खौफ फैल गया है। लोग जो हैं वो इस ऑरेंज लाइट स्टेशन के नीचे, देखिए ये ज़रा महफूज जगह है और सब लोग इसके नीचे जमा होना शुरू हो गए हैं क्योंकि ट्रैफिक जो है वो एकदम सख्ती हो गई है। और ये बहुत तेज़ बिजली चमक रही है, इसकी गरज बहुत तेज़ है और पूरा आसमान बिजली की वजह से सफ़ेद हो जाता है। इस कदर खौफनाक आवाज़ है इस बिजली की कड़क की। और अभी जो है वो बारिश नहीं है, लेकिन सिर्फ बिजली की कड़क बहुत तेज़ है और ये लग रहा है कि कई थोड़ी सी देर में बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश शुरू होने वाली है। ये देखें लोगों का रश एकदम इकट्ठा हो गया है। यहाँ से हम निकल के अब आगे आ गए हैं और ये देखें कि ये एक जगह है जहाँ पर आम दिनों में आपको अगर 24 के सामने नीम के ऊपर बाग है वहाँ पर मछली चलने मिलना ये बहुत मशहूर है। काफ़ी पुराना ये बंदा हुआ है। आम दिनों में इसके पास अगर आप आएँ तो आपको कई कई देर यहाँ पर और आधा घंटा लग जाता है अपनी पारी लेते हुए। और रश की इंतहा होती है यहाँ पे। बड़ी मुश्किल से इनसे चने मिलते हैं और बड़ा अच्छा टेस्ट है इनका और ये बहुत ज़बरदस्त टेस्टी चने बनाते हैं। और लोग बड़ी बड़ी दूर से इनके पास आते हैं ख़रीदा करने के लिए। इससे वो पार्सल पैक करवाते हैं, घरों में लेके जाते हैं। और इस लिहाज से इसका जो नाश्ता है वो पूरे एरिया में बहुत बहुत ज़्यादा मशहूर है। गलियों में जो गलियाँ थोड़ी सी ऊंची हैं वहाँ पर कीचड़ है, पानी खड़ा नहीं हुआ। लेकिन जो गलियाँ जिनकी सतह थोड़ी सी नीचे है वहाँ पर आप देखेंगे आपको गलियों में पानी नज़र आएगा। आपको गलियों में पानी नज़र